जय श्री राम मित्रों। आज मैं आपको जो बताने जा रहा हूँ वह किसी भी व्यक्ति को पुरानी से पुरानी खांसी हो और जो अंग्रेज़ी दवाइयाँ खाकर भी वह नहीं जाती हो, अगर आप थक चुके हैं तो मेरा यह नुस्खा आजमा कर देखें। फिर आप देखेंगे कि 3 दिनों में ही आपकी खांसी को आराम हो जाएगा और 1 हफ्ते लेने से यह खांसी दूर हो जाएगी। तो आइए चलते हैं। तो मेरे भाइयों, आपने जीरा तो सुना ही होगा, जो हर घर में यूज़ होता है, उसे हम सब्जियों में यूज़ करते हैं। तो मेरे भाइयों, आपको 50 ग्राम जीरा लेना है, उसे तवे पर गरम करना है जिससे वह जल जाए। उसको बाद में उतारने के बाद ठंडा कर लें और उसे पाउडर फॉर्म में बना लें। फिर उसको डेली शहद के साथ गुनगुने पानी से दिन में 3 बार लेने से आप देखोगे कि 3 दिनों में ही आपकी खांसी में बहुत आराम पड़ जाएगा और 1 हफ्ते लोगे तो आपकी खांसी दूर हो जाएगी। तो मेरे भाइयों, आप एक बार यह नुस्खा आजमा कर देखेंगे और फिर बताएं कमेंट्स में कि आपको कितना आराम पड़ा। जय श्री राम मित्रों।